एक रिवायत मिलती है जिसका मफहूम है कि हज़रत मूसात व सलाम आप बैठे एक माई साहबा आई और आकर अर्ज़ करने लगी कि एर रब के कलीम सुनाए कि आप रब से बिला वास्ता कलाम कर देगा मतलब दरमियान में कोई वास्ता कोई कनेक्शन नहीं होता डायरेक्ट आपका कलाम होता है तो ज़रा मेहरबानी फरमाएं मेरी औलाद कोई नहीं है तो आप रब की बारगाह में अल्तजा कीजिए मेरी ये अर्जी पेश कीजिए कि बारी ताला मुझे औलाद जैसी नेमत से दे तो हज़रत व सलाम ने फरियाद सुनी रब की बारगाह में पहुँचे तो अर्ज़ की कि ऐ बारी ताला फला तेरी बंदी है औलाद की बड़ी ख्वाहिशमंद है तो रब ताला ने फरमाया कि उसकी किस्मत में औलाद है ही नहीं उसकी किस्मत में औलाद जैसी नेमत रहमत है ही नहीं हजरत मूसली सलात वापस आए अगले दिन उसी माई साहबा को जवाब दिया कि तेरी किस्मत में औलाद है ही नहीं तो वो माई साहबा वहाँ से रोती हुई चली गई कि अब तो कहीं से नहीं मिल सकती क्योंकि ऊपर से अब आर्डर आ गया तो रास्ते से जाते जाते ना एक मजजूब बैठा था अल्लाह वाले जिसको दुनिया की कोई खबर ना थी वो बैठा तो माई साहबा जाते हुए कहने लगी कि बाबा जी औलाद कोई नहीं है बड़ी ख्वाहिश है कि मेरे घर भी औलाद हो बच्चों की रौनक हो चन जन जनाहट हो उनका शोर हो लेकिन मेरी किस्मत कि मेरी तकदीर में औलाद जैसी नेमत है ही नहीं तो आप दुआ फरमा दें शायद अल्लाह ताला ने सुन लें तो उस मजलूब ने हाथ उठाए चम तो माई साहबा ठीक साल बाद बच्चा ले हज़रत मू साल सलातम की बारगाह में हाजिर हुए और कहने लगी कि अः रब के कलीम देखी अल्लाह ने मुझे औलाद जैसी नमत से नवाजा हज़रत मू साल रब तला की बारगाह में रुजू किया और अर्ज करते हैं कि बारी ताला उस माई साहबा के नसीब में तो औलाद थी नहीं उसकी तकदीर में औलाद जैसी नेमत या रहमत तो लिखी नहीं थी तो फिर ये कैसे आ गई तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यहाँ पर बताया नहीं जवाब नहीं दिया बल्कि फरमाया कि मूसा छ्री पकड़ एक प्लेट पकड़ फलान जगह पे एक मेरा नेक बंदा बैठा है उसको जा के बोलो कि अल्लाह के नाम पे अपने जिसम का कोई हिस्सा दे दो लेकिन उसके पास जाने से पहले लोगों को आजमा लेना कि लोग क्या कहते हैं दरवाज़े पे दस्तक दी जी रब के नाम पे जिसम का कोई हिस्सा काट ले नहीं। कि कहने वाली बात करें कोई करने वाली बात करें कुछ खैरत मांगे कुछ मालो दौलत मांगे हम आपको देते हैं आपके नाम पे जिसम का हिस्सा कैसे देते हैं? तो अल अलर्जालमुख्तसर जितना भी दरवाज़ों पे दस्तक देना किसी ने भी अपने जिसम का छोटा सा हिस्सा भी काट के नहीं दिया, तो फिर हज़रत मूसा सलात वसलाम आप उस मजजूब के पास पहुँचे और जा करना उस मजलूब को बोला कि अल्लाह के नाम पे जिसम का कोई हिस्सा काट के दो ये रब का हुक्म है रब ताला ने फरमाया कि जिसम का हिस्सा चाहिए लो यहाँ से काट लो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने छुरी पकड़ी और यहाँ से जिसम का हिस्सा काट लिया थोड़ा आगे चले आवाज़ लगाई के अल्लाह के नेक बंदे बात सुनते जाओ तूने यहाँ से मांस काटा हो सकता है रब तला ने इधर का मांगा हो तो यहाँ से काट ले यहाँ से भी काटा फिर चले फिर आवाज़ लगाई और अल्लाह के नेक बंदे बात सुनता जा हो सकता है रब ताला ने दिल वाली साइड का हिस्सा मांगा हो तो यहाँ का लेके जा रहा है यहाँ से भी काट ले गर्ज उसने करते करते जिसम का एक एक हिस्सा जो है ना काट के रब तला के नाम पे दे दिया हज़रत मूसा ललाम देख कर बड़ा परेशान हुए और फिर रब तला के बारगाह में हाज़िर हुए तो रब तला ने फरमाया कि मूसा देखा आम लोगों में और मेरे ख़ास लोगों में फ़र्क है अब ये जो बंदा जिसके पास तू गया था माई साहबा यहाँ से उठने के बाद इस बंदे के पास गई थी और जाकर इल्तजा की थी कि औलाद कोई नहीं है दुआ फरमा दे तो इसने हाथ उठाए तो मैं ऐसे बंदे को खाली कैसे भेजता कि जिसने अपने जिसम की परवाह किए बगैर जिसम का एक एक हिस्सा जो है ना काट के मेरे नाम पे सदका कर दिया मेरे भाइयों अगर कोई बंदा अपने आप को रब रबाल के सुपर्द करता है और फुरूनी पूरी ज़िंदगी रब तला का जिक्र करता रहता है तो फिर रब तला फरमाता है कि तू चला जाएगा लेकिन तेरी कब्र पे तेरी मजार पे लोगों का आना जाना लगा रहेगा और तायामत ऐसा महसूस होगा कि जैसे तो अभी जिंदा है कि तो भाइयों अपनी लौ अपना कनेक्शन अपना इश्क और अपनी मोहब्बत उस जाद के साथ जुड़े जो बेवफा नहीं है दुनिया बेवफा है दुनिया बेवफा है इसकी आवाज़ थोड़ी बढ़ा दें इसकी आवाज़ कम है दुनिया बेवफा है तो उस जाद के साथ अगर हमारा कनेक्शन हो जाए अगर उधर हमारी लॉ लग जाए तो वारे नहीं बारे नियारे इस दुनिया में भी और उस दुनिया में भी और अगर किसी बंदे की लॉ लग जाए रब के साथ तो रब ताला फरमाता है कि ए बंदे अगर तू तो दुनिया की मोहब्बत दिल में रखेगा तो मैं तुझे थका दूँगा अगर तो दुनिया वाले की मोहब्बत दिल में रखेगा तो दुनिया को तेरे कदमे में लाकर गिरा दूँगा बस तो अपने आप को मेरे हवाले करके देख